मैं पुराना शौकीन ना मैं तेरी नस्ल बजाई आगे आखा जी पंजाली टंगी हुई है इतने कोई भाज गई है तो पंजाली वेखी है जब मेरा वेलो नहीं हमारो खून ये सोना चलता है ए भजना दां दे तू हां ए मैं रेड़ी वाला ले वजा जाए फेरे सटावने हुन मैनू दस ऐसा मन बजावन तू बजा है मेरे दमस्ती में मेरे तो ताई मस्ती है काम में तू तो बाहर जा हां गाल पाई बजन वाले दा एक है दंडीला आज ही मेरा खाड़ा करायो हां ये नीरे में को मेले लगे खाले हां वो तो मैंने पता है जदनी मेला आया मैनू घर कड़े ये कोई ना खे तो मैं तेन बजा सकता हालांकि एडा तिखा ढग्गा टुरदियां खोपा लावना दूए फेरे ते आख नू तुसे तो मैनू चा समझिए जले आख नू ते ओ मेरे चंगे ने यकीन नहीं उठेंदा फेरे त्रा त्रा का मेरा दांत चंगा हर आप ट्रकड़े कर लो इतने बदन छोड़ने वाले साहब बैठे ने जे 60 फेरन आए हम तो मैंने लुंडी ना आके क्या बात है 60 फेरन थी जई ते गारे दुआ बनने वाला थोड़ा जी मेरी तो ताकत रहंदी है राती तेरे पियो गां चोरी ते मिलाया चा गां चोरी ते मोरदान की होंदा छक्की अपनी धड़ी है जलसा साडा पे बजे या भूखा में थोड़े जे वेलों टपाया यकदम आता अम्मा गावा ढोर के याद तक करेंदा भावे 80 एरिया के मामा तो के मिलाइए जा मैं तेरी बेरी बोनी जाके मेला तो धणींदी खाली वाले तू नहीं धणींदी तू लेंदा तैनू कहदा से मेरी मां ढेके दे संग जी बहरहाल पिछलियां गल्लां दा चेता दांदी पिछलियां गल्लां दा चेता दांदी वा मैनू भजा बजाई हां मैं तो मील तू गड़क मारा तेरे बाल ही आते नब्बू आया मैनू पता जेड़ा ढग्गा गड़कदा पिछू बाबा रल के ये नवाज शाह आज इन मिट्टियां पट्टियां एक दूए तो पूछते रहन चौके फेरे आया मैं आखे नहीं हार के काप चाहे मैं पेड़े चप्पे जले चप्पे तो तू जलने आन तोड़ा गड़ी वाला जो बेईमान आन मेरे 4 फेरे लुका गया मैं चंगा नहीं मेरा है कसी खस्सी भावे आनर होया खस्सी होया तू के करना ना ना सी अजे दी मर जाता ही नहीं कर हालांकि भावे ही रेड़ी वाला सुनो भावे ही रेड़ी वाला ओ दी खिदमत करेंदे ये सूर तो मेरे टट्टा तू चिच्चन ना पटेंदे मैं जरूर कोशिश करनी उठता ही बूथ पड़दा ही छिकी दा देखना जे मैं चड्डे च मुंह मारा ते तन्नू हर कोई कैसी लाखा लुच्चा ही वेच वेच लुच्चा तो होयो जेड़ा एदा मूत्र पींदा कर मूत ना पीवा मेरा मिसाला जो तेरा प्यो टुकर नाल खा गया बोल ते खा गया मोटे नु सोटा तो चटाया ते सोटा चटाए ते गड़कदा होया तेरे चाचे ते गाड़ी ते टप गया बिच में सुआ मन आई नहीं आई तेरा सुआ नहीं मेरा है पूरे नु चिच्चड़ बंदे तेनू चिच्चड़ किवें पवणे दी सांझ होए ते कोल धुआं मारी रखदी तैनू दूर जाईदा तो जड़दा है भानो चौक आला शौक आला वो मेहनत मेरी रोजी तो रोजी आला बिल्कुल बिल्कुल ना फेरे ही तो प्यो नु हाज कराइए ना तो एदे प्यो नु कसम में बसे बे जोर कोई नहीं ना याद सिर्फ इश्क दा प्यो मेरा दान ये गड़ा की नहीं मारी भाई बदा ते यो गोले वेला खला ते यो ओ भावे गड्ढा खा जावे हणू ते हणू ई यो तो तैन मेरा सुख है
फेरे ही करें दा खला बुला रही कोई नहीं हालांकि वेख लो रात छुट्टा कुरेशे दे दे कुटिंदा मैं रही हां ओ ता कुटिंदा रही तेरी बंदरी ते ओ झूठी चाली कर मैंने जो दो वागा बधे होए ने मैं घड़ा के तोनु उठांदा त रही हां सारा टब्बर रो रही ने असा के उन्ने गड़कदा है ए तोनु 3 साल हो गया जलसे दा शौक करेंदे हां हां मैं तेरे पहले कोई अगे तोड़े घर ढोला ना लाया ढोल मैं अपनी खुशी तो बजाऊंगा कप चाहे हुन ते तेरे प्यो ही आखे नु ना वेचे अपनी इज्जत इस लाखे नाल मोर हर कोई आंदा ही है तू है तो मेरा निकलदा जे तेरे घरों है तेरा नहीं है जाके रो तुसो को फेरे सटावण दे बुआ खुला करो अंदर बैठना कोई नहीं आई चला है ना बड़ा घरां बरा करे लायो जलसे वाला मैं जलसे वाला हिसाब बना ले सा तू घरू कढण वाली जा आया लाए बस भाई वो तो सिर्फ मेरी देर है नाले पंजाली सेट करा क्यों आए फरीदा अगे तो रेड़ियां दा दान दी पेटी होंदी है सीने ते इना दी कांच क्यों बत्ती हो तो कांच ते बद्दी होई है अंदर वांच ते उलार करनी बंदी उलार नो तो पूरा भी टींदा नहीं अरे यार अल्लाह जाने मेरे मालिक नु कई भुख पै गई है कौम वाले वेख लो खोपे मैनू गति कड़े तेरी कौम ही हो जी एक बारी कुराड़ा चाड़ा ही एक फेरा चुका गया चाम वाले तो ਤੁਹਾਡੇ घर पए नु वो झाड़ो वही चढ़ेंदे आ सारे चढ़ेंदे आ तेरी कोई फरमाइश मेरी कई फरमाइश हो हां जेड़ा सचारी हां अजल सजीत दिते मैनू झोल साट के वेख लो शहर पवे ते रह ओ ते जामला जाड़ गया बंदे ते शक त ना करे शाकी करेंगे हां शक्ति है बड़ा कहां ते ना चुप रखे हुए भाਵੇਂ वेख लो धनी वाला तुसा पंजाबी भी कहंदे ने चुप करके ढोक नहीं पाना जिवें तू ढुकना तू तो किसे वलायती दा पुत्र में वलायती दा बैठा ना ना देसी है पूरे होंदे अच्छा देख ले है गोंग माल अल्लाह दी कसम सीधा वैसी है फेरे साथ ते बै खाता वो भवन दी जा हालांकि छोड़ दे ये ते दी असलियत तो जीदा ही वंदा हाथ के फरीद दे घर वो तोड़े घर देखना असा आपस दे रिश्तेदार हैं जे अदान दे ओए मेरा पितरेर है अजे ओ नहीं साला बड़ा ज्यादती की सौड़ी गली च ले गए अगला वजूद तापी डोए व्हील पिछू कदा ही लगदे रहे कोई बने भी लगदे ही नहीं उस कारीगरी नाल टपा तो भी है जितू ए टाप की हुन 16 भी लटराला नहीं जांदा पे इसे वास्ते तो मैनू आजान एक फेरा कार गली खुलदी नहीं भाई जिया तू मेले ते वदा तेरी और गल मेरी और गल है मेरी पारू ट्राकी ना दे बूहे ते आंदे ना जाकिर इना नु कोई मान भी पूरी करा ला हां जल्दी करा ला नहीं तो मेरी सोमन लाल दुआ खैर होई कर तू हट वानो दुआ खैर जू दे आखते दित्ती बैठा जेड़ी हालत है दी होई खलिए तेरे घर जुत्तो या मरूए अल्लाह गवाह ने जी कुदरत शक्काली में बनाई ये जेले फेरा 60 के मोड़ बेर बेर बेटा मोड़ की दे वैसा सा क्यों लमण दे ये भूखा है दो दे अंदर तल्ला हुनी मुंह नाल बत्ती में टूटदा ये खमदा ये ਤੁਹਾਡੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕਲ ਉਹਦੀ ਵੇਖ ਲਓ ਉਹ ਮੇਰੇ ਚੰਗਾ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਤੱਲਾ ਨਹੀਂ ਖੰਦਾ ਕਿੱਲੇ ਦਾ ਸਿਰਾ ਰੜਕੀ ਵਜੇ आखिर करार करना पौंदा है रजना पौंदा आगे है करी ने आजू पाम ही हर जी गया अच्छा मेरे चंगे नहीं जैसे किला ही कोई नहीं पिछले पैर नाल बन्नो जो कल रस तेनू फरीद किले दी लोड़ ही काई नहीं तेरा है शरीफ दिया तू खुद ही छात रखना हो गरीब योग
मैं बात ये जिद करेंदा तुस 10 बजे तक देखो आ फरीद ना आया वैसे ये बड़ा जालिम ਇਹਨੂੰ ਚਗਲ ਨੂੰ ਕਹਾ ਆਖਿਆ ਜਿੱਤੇ ਇਹਨੂੰ ਛੋਟੀਆਂ ਮਾਰ ਲਈਆਂ मारनी पमदी या को ਤੁਹਾਡਾ ਮੋੜ ਨਾ ਹੀ ਮੁੜਦਾ बैठा बिशाक दे मेरा भाई मेरे रंगा तल्ला हार न दे कसम खुदा दी ना मैंने कभी खुराक पाई मेरे मां की मैं कभी डाला पाया सिर्फ 2 पाउंड हवा करे ना मेरे नाल मुकाबला ना करो अपने नाल सारी बात तो सीधा मगर सादा मुकाबला कहाँ नाल कोई आ छोटा जिहा बच्चा रख ले अल्लाह ने वक्त ले छोटा जी रखे ने तो 6 महीने नु डोरी ते लाए थोड़े हाल ही भाई सकते हाल ही तो मां नाल आयो तो मां पमदे देखया मेरा सक्का है और मां नाल वाटा बनो समुद्र जते बोट के मार बड़ा दिन का बच्चा है उनको बड़े रंग में ऐसी इकबाल हो रहा है कच्चे अल्लाह करे कोई तो निक्का जी आए जेले ओनु ठोकी रखे मेले पे बंदा खाया हां हालांकि मैनू ही वेख लो मिरालियां विच आई ये तो ऐसे बेईमान ने मेरे को रस्सी काट ली ने मेरी किन्नी गल किड़ी गाते घर लाया सिरे मियाली तेरी गान नहीं लाऊ आम तेन बजाऊ कोई ना चलो भलो ने जेड़ी गाल पई होई आई हो तो काट लई शाबाश बस तो वेच आई ताई आई जाइंदा समझ के लिए आई होता है ही ना मैंने वो अल्लाह दिता इस तो बाद दी नस्ल का नहीं ये तो फरीद जुल्म कीता ही ना तैनू वधाणी ना दितो होई ना खस्सी आई एक दा खस्सी आई है दीवारी का एक सही असल दम दा खस्सी आई है दीवारी का जिदे टोट मोहरम में गां धनाई है को दी वो समझ अंदर जड़ी दफना हो गया बस यो अरमान ने कमत्ता ही बाहू ते तोड़े खूह तो आओ उतरवेंदा बड़ा मैं को बेचना है ए खस्सी ना होंदा तो कामे दे दिल ही आता ही असा गां ते पवाऊं ना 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 ये नहीं पवेंगे कुरेशियां पवाई आई तल्लू पई होई थे हाथ रखया तेरी खुराक नहीं गई अपने नसीब नु आख रत्या बन्या तू ना दे घर खड़ोता खुराक वाले पैसे दूए दे ते वेंदे मिट्टी जो आया मिट्टी जो इन्ने कोई नहीं देंदा अपने साईं नु आख चेक फेरे ते पैसे दे ते सिद्धि क्यों नहीं आता मैं अपनी मिट्टी दे पैसे लई बैठा या दो ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ मिट्टी हाथ थारू है कमला आज कल एडे खड्डन दांद वई सींदा ही नहीं जेड़े कटींदा मेहनत होंदी है बाबा सूरा मार के 500 ले हालांकि मैं जलसे आला जितनी चूंडियां मैनू बलोचां दी मिलियन कहनियां नहीं मिलियां जी हां इतनी चूड़ियां दीजिए काकी ते काला चढ़ के जे मैनू नजर आवे आ तो मैं तेरे चाचे दे घर जा ढुकी हूं
पता ही नहीं हाथ सामने दे रमदी मेरे चंगे नहीं सोटे के दानी मारी पिछू अंगल जीती आ शाबाश पुत्रे सही अपनी चीज की बंदा आप तारीफ वो आना मेरे चिट्टा नहीं पटेंदा वो आना मेरे फेरे नहीं करेंदे मैं आपने दी शिकायत की है इधर ही ठहना करो तो सट्टा बार दिन नजर लग आज तू सैडो बिना तो ठोट खाओ नंदे फूल दिया ओ सूर नहीं पिया खाला 2000 दे फेरे नहीं चले अंगड़ाइयां भरेंगा जी मैं वेला खड़ो ता किदाई ने किदाई जो ते एदी आकड़ ते भवाओ ये बाल भाड़ा कोई नहीं तो अपने घर दा बना कर साजे उच्चो या ए उच्चा जेड़े साजे उच्चा ए उच्चा जेड़े बाज के लांदा काला इन्ना दा वेड़ा ते दुआ मंगो इन्ना दा वेड़ा ते एडा ऊंचा मीर तू ए दुश्मन वे ते नाले कंजर जाग दे ता तो तैਨੂੰ मैं गांधी ते पावनी जे ले चाड़ी ते चढ़ना ओए दा पिंडा उल्ला करना ने तो मेरे आली ने बड़े फेरा करा पूई मोक वैसी दो दे तू आसर बदरी उन्ना मैनू कोई मजदूरी देवनी है जेड़ी उन्हां नु दुआ दईए मैनू ही हुआ गाल बनती रुकी तो होवे मेरा वाह भाई वाह तेरा नवा चले यार बस गाल करती गाल तो वैसा ये फेरा साट के गयो अगले का चली के मेरे सन एक को दो दिया वे कि दो त्रा फेरे फिर आई मेरे खा ओ को सबूत नहीं अकल नहीं कोई बंदा ना तेरा हक बंदा फिर घरे लिखेगा हां भाई ये कमला नहीं गार फेरा ले कागज तो करा सका ही नहीं अच्छा दान दो लिए सु पूरे मुल्तान के मुलांग नहीं लगता ओ मेरा काम है तू अपने निकाल अरे मेरे तो ठीक मैंने खबर है बुढ़ांग दी लोड़ ही नहीं पड़ती उसमें पड़या सर्दियां नहीं ये मौसम है जलसे दी गर्मी क्यों बात वैसन तू रेड़ी वाले दा पुत्र है कमी वाले तो होंगे के नहीं मेरे बात ये ना वखरा बद्दा कर दी एक दूए दे मुंह ते मारी रख और ना जो को पक्के होंदे नहीं तो इयां तो हवा डलेंगे हां बात तो मेरा पूरा जिंदा बात मेरे कमी वाला क्या बात धन्नी वाला मरदा ही नहीं ये लोन वे के यक्की जो पानी लगा अपने पूरे नु वेख एडा बड़ा जने पाऊ हां किदा एक बार में डोरी देवण दियो वाड़ ये फट्टी वे चलने ना नहीं मैं पेड़ दियो इकबाल हो पेड़ दियो बनिया कद्दा नाल करो था भेड़े जदे फेरे कोई आयो भाई कोई ना मेरा हक बनदा वो सारे दूए ठुकदे खड़े नो बोल ले ओए दी ट्रेनिंग के अजे 2 साल ठुकदे देखने दियो तो रंगीन जले सी तोनु हां बहुत बजावन दा मगर वो तीनटा चूचा दिता और नसीब दी गल है गुड्डी वेली हो गई तो उन्ने जाऊंगे
वो बहु इतना छेड़े जो एक बार भाग जावे पिछले के मार पाएंगे आज तो वो कुकर भी छुदीते हैं जरा तुम्हारी कहते हैं दाई फापो मारो तो घर साथ में रहता हाँ भाई साएंगे ये हो गया ने सही करो जी भाई वाड़े संभाल लो वाड़े तो नक्सी आयो थोड़े जिणकेंदा ही ने शेर मरिंदा वेखे ना जीवन जी घर मेरा नाक सीता भी शरीकन जो जोड़ कटिया यार उठो न जो मैं सुनाई जो सभी इंदा करे जो एक दिन दसा है तो रेडी हाल ये मैं तुम्हारे अंदर घटना जे जुट चल जा तन पेड़ न बढ़ाएंगे मेरे करे ना करे थोड़ा घर नहीं रखा वो साडे इधर आसी ओदा बाहर ही मैनू उठावना पौसे तैनू तू लगता बहुत हम सनी दा बच्चे इस तन टांग लेना ते जोड़ बराबर दा दी हो ना बराबर दा बोल अंदर वाला वो छोटा ठीक है नहीं नहीं कौन ते भाग तो चाल है वो तो फेरे के भाग नहीं बंदे पेड़ तो वेख से नहीं अंदर वाले ने बजा इंदा कौन बता हाँ उसे नजर ही नहीं आंदा पे ए देखो ना अंदर मंगदा पे हाजी कोलो गाव तो नहीं बजा ही था देख ला तेरे की वैल्यू कहीं नहीं मेरे सौ मदेरी मंगींदा था मैं तो मजदूरी अलग मैं कोई कौम मैंने मजदूरी ढई बने मैं तुझे फेर साथ मेरा बाग भी कंड मदर कोल दो ही लईसा भाई अगे आख्या बूटे फुल्लां दी आ गए जेड़े बंदे नाल सौदे बंदा बहुत अच्छे कुमार बहुत हाय हाय वाह भाई वाह सारी ने बात मैं आ गया कि चल आ गए ने मैं पूछने बच्चे थे मेरे फादर में उल्टा है बच्चा ये मेरा बड़े है कानून बने गलत निक्का है ना निक्का ओ फरीद ये दा बे अपना बे फारे में ते अजीवन आज दा डेट फाजी अजीवन छोड़ो क्या फेर सट बैठा था और मौजूद